बातें पते की के प्यारे दर्शकों, नमस्कार दोस्तों। आज हम स्वाद और सेहत दोनों की बात करेंगे। आज हम कोल्ड की एक रामबाण औषधि तैयार करेंगे जिससे आपको कोल्ड में बहुत ही रिलीफ मिलने वाला है। आप जानते हैं कि जैसे ही मौसम चेंज होता है सबको कोल्ड कफ बुखार होना शुरू हो जाता है, क्योंकि हमारा शरीर गर्म होता है, ठंडी हवा लगती है तो एकदम से हम रुक जाते हैं, चेस्ट ब्लॉक हो जाती है, ब्लॉकेज के कारण हमारी नाक बंद हो जाती है और हमें सांस तक लेने में दिक्कत आती है। आप आराम से कोल्ड में भी सो सकें, इसके लिए आज मैं आपको बेसन दूध बनाना सिखा रही हूँ, जो 5 मिनट का काम है और आपको 5 दिन, क्योंकि कोल्ड 3 या 5 दिन तो रहता ही है, 5 दिन आराम देने वाला है। तो चलिए अपने रसोई घर में चलते हैं और एक ऐसी औषधि तैयार करते हैं जो आपको कोल्ड से राहत दिलाने के लिए रामबाण का काम करेगा। 1 चम्मच भर के घी डालेंगे। घी इसलिए डालना है क्योंकि जिनको कोल्ड हुआ होता है उनका बहुत ज़्यादा खुश्की हो जाती है नाक में और उसे हम सांस ले सकें, इसके लिए घी डालना ज़रूरी है। लेकिन जो पेशेंट हैं वो घी नहीं खाते तो वो इसको स्किप कर सकते हैं, वो सूखा बेसन ही भून लें। इसमें 2 चम्मच बेसन डाल के अच्छी तरह से इसको रोस्ट कर लें। सिम गैस पे ही रोस्ट करें। धीरे धीरे इसको रोस्ट कर लें। घी आप कम या ज़्यादा कर सकते हो, आपको देसी घी का इस्तेमाल करना है, रिफाइंड या किसी और ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना। अगर गाय का देसी घी मिल जाए तो और भी अच्छा है। अगर आप किसी बच्चे के लिए बना रहे हो तो उसको आप घी ज़्यादा भी डालकर दे सकते हो। किसी बुजुर्ग के लिए बना रहे हो तो घी बिल्कुल 1-2 ड्रॉप्स डाल सकते हो। मतलब घी अपने हाथ में है, आप कम या ज़्यादा कर सकते हो। बेसन में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। ऑलमोस्ट ये रोस्ट भी हो ही गया है। अब इसमें हम 1 गिलास दूध डालेंगे। जिसको भी कोल्ड खांसी हुई है, रेशा बहुत ज़्यादा है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो वो ये बेसन वाला दूध पी सकता है। ये बहुत ही अच्छा, स्वादिष्ट और पौष्टिक आहार है, क्योंकि जिनको कोल्ड होता है उनका खाना खाने को बिल्कुल भी दिल नहीं करता, लेकिन इसके साथ कोल्ड भी ठीक हो जाता है और ये स्वादिष्ट भी लगता है। सेहत और स्वाद दोनों साथ साथ हैं। इसमें हम 1 गिलास दूध डालेंगे। अब इसको भी हम धीमी आंच पर धीरे धीरे पकाएंगे। ताकि बेसन अच्छी तरह से दूध में मिक्स हो जाए। बस ऐसे ही आपको इसको हिलाते रहना है और इसको 2 मिनट तक पकाना है। दूध को उबलते हुए 2 मिनट हो गए हैं। आप देख रहे हैं कि बेसन और दूध एक दूसरे के साथ बिल्कुल मिक्स हो गए हैं। बस आपको ऐसे ही धीरे धीरे हिलाते रहना है और इसको पकाते रहना है। वैसे आमतौर पे लोग कहते हैं कि जब कोल्ड हुआ हो तो हमें दूध नहीं पीना चाहिए, सीधा प्लेन दूध नहीं पीना चाहिए, लेकिन ऐसे बेसन मिला के या कॉफ़ी मिला के आप दूध पी सकते हो और ये बहुत ही स्वादिष्ट भी लगता है। अब 2 मिनट के बाद अब इसमें 2 चम्मच ही मैंने बेसन डाला था, 2 चम्मच ही चीनी डाल रही हूँ। जब चीनी भी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, मैंने ब्राउन शुगर यूज़ की है, आप वाइट चीनी यूज़ करते हो तो आप चीनी यूज़ कर सकते हो।
2 चम्मच ही मैंने बेसन डाला है और 2 चम्मच ही मैंने ब्राउन शुगर डाली है। जिनको शुगर है वो फीका भी पी सकते हैं या फिर शुगर फ्री यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए बेसन दूध बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इसमें हम भीगे हुए बादाम जो मैंने काट लिए हैं वो भी 2 चम्मच भर के डाल रही हूँ, ताकि सेहत और स्वाद दोनों मिल सके, खाते हुए मज़ा भी आए, स्वाद भी आए और अच्छा भी लगे और हमारा कोल्ड भी ठीक हो जाए। इस मौसम में ये 2 या 3 दिन बाद ज़रूर पीना चाहिए। हफ्ते में आप 2-3 दिन ज़रूर बनाएं, ज़रूर पिएं, ताकि आप स्वस्थ रहें। अब हम इसको सर्विस बाउल में सर्व करेंगे या फिर कप में भी डाल सकते हैं। याद रखना है कि जिनको कोल्ड है उनको इसकी स्टीम लेते लेते इसको पीना है, तब उनका कोल्ड बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा और उनको सांस लेने में आराम मिलेगा। इसको सूप बोल में या कप में किसी चीज़ में भी सर्व करें ताकि ये आराम से पी जा सके। थोड़े से और बादाम में डाल रही हूँ ऊपर से। ज़्यादा ड्राई फ्रूट आपको नहीं डालना, बादाम ही डालने हैं बस। ये देखिए खाने में स्वादिष्ट है, पीने में मज़ेदार है और कोल्ड के लिए ये रामबाण है। जिनको जुकाम होता है, बहुत जल्दी हो जाता है या हुआ है, वो इसको पिए, 1 दिन में आपका जुकाम ठीक हो जाएगा। आई होप कि आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आई होगी। एक बात मैं पूरी तरह से क्लियर कर देना चाहती हूँ कि आपको देसी घी का ही इस्तेमाल करना है। अगर वो गाय का हो तो बहुत अच्छा, अदरवाइज देसी घी ही होना चाहिए। रिफाइंड ऑयल या कोई और ऑयल आपको इस्तेमाल नहीं करने। आप देसी घी का ही यूज कीजिए और बादाम ही डालने हैं, ज्यादा ड्राई फ्रूट नहीं डालना, क्योंकि ड्राई फ्रूट भी कोल्ड को बढ़ाते हैं। आपको बादाम का ही यूज करना है, वो भी भीगे हुए। जो बेसन है वो सारा रेशा आपका मलमूत्र के रास्ते से बाहर निकाल देगा और आपको अच्छी नींद भी आएगी और सांस लेने में कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। धन्यवाद।